गयो हो? का बात का है तेरा ढील ढाल, काम पर न चली हो का? यार आज जाबे हन नहीं हो, तुम चले जाओ, खांसी बहुत हल बोला है। अरे तो यार खांसी आवत तो कोनो बड़ी भारी बीमारी नहीं, चलो 300 पैहो फर्जी हर्जा न करो। चलो छ नहीं मानत तो चलो ओकर। अरे यह कौन खांसी है यार? अरे उठो यार, साइकिल में बैठो। अरे यार अब हिया मर गयो आए। अरे यार हमका लागत तू काम पर का देरो करा दे। चलो आओ इधर बैठो यार। अरे यार और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। फिर खांसी आई, मर गयो। हिया मरे चले आओ, लैटरीन खाई हो का? वारे खांसी मर गयो, प्यासे हो गयो। जौन गलत की ना तुमका बलाए के आज हमारो हर्जा करा दे हो, यही तुम्हें खांसी में 10 बजेगा है। उठो। हम यही से यार कह रहा कि हमारे खांसी आवत, हमका लेना चलो काम पर। चलो यार तुम्हें चक्कर में 10 बजेगा, हमारो हर्जा करा दे हो, अपन तो करते हैं।